एक बात बताऊं, मुझे लाहौर की लड़कियां बड़ी ही प्यारी लगती हैं माशाल्लाह। और जब ये उर्दू बोलती हैं, उफ अल्लाह, मेरा दिल करता है मैं एक बार लाहौर जाऊं और इनसे उर्दू सीखूं। और कराची की लड़कियां तो मुझे लगती ही जहर है। एक तो रंग की काली, ऊपर से दिल की भी काली। नखरे तो मैडम ऐसे करती हैं जैसे पता नहीं क्या है, फिट्टे मुंह इनका। इस्लामाबाद की लड़कियां बड़ी ही बदतमीज होती हैं। एक लड़की थी, मैंने उसको बोला जानू स्काइप पे आओ बातें करते हैं, तो आगे से कहती है ओ ना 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 कुत्तिया कंजरा, मेरा अब्बा आना ले, उन्होंने वेख लेना मुझे तो घरों कर देने कंजर जहा बगैर था, जा मार मैं नहीं आना। कर लो गाली। पंजाबी उर्दू रिमिक्स ही कर दी, एडी हनी सिंह।